हेलो एवरीवन, माई सेल्फ डॉक्टर वैशाली राजपूत, होम्योपैथिक फिजिशियन। आज हम बात करेंगे एक होम्योपैथिक दवाई की जो आजकल के विंटर सीजन में खांसी के लिए काफी उपयोगी है। जैसे कि आजकल के टाइम पे कम कपड़े पहन के या सावधानी बरत के अगर हम घर से बाहर निकलते हैं और जब घर वापस आते हैं तो हमें लगता है कि तुरंत हमें खांसी जैसा फील होने लग गया है और वो खांसी धीरे धीरे बढ़ने लग जाती है और हमें सफोकेशन फील होने लग जाता है, सांस सा फूलने लग जाता है, खांसी इतनी ज्यादा हो जाती है, सूखी खांसी रहती है। और जो खांसी रात के टाइम पे या आधी रात में बढ़ जाती है और जब हम सांस छोड़ते हैं तब वो खांसी ज्यादा बढ़ जाती है, तो हम एकोनाइट के बारे में सोच सकते हैं।